एक बिल्ली अपने दो बच्चों के साथ बाजार में कुछ सामान लेने जाती है। बिल्ली की उम्र 30 साल है और उसका रंग ब्राउन और वाइट है। उसके दोनों बच्चे, एक ब्लैक और एक वाइट, उसके साथ हैं। वे सब्जियां और फल खरीदते हैं। बाद में वे एक समोसे पकोड़े वाली दुकान पर जाते हैं। बिल्ली समोसे और पकोड़ लेती है और बच्चों को देती है। बच्चे खुशी से खाते हैं, हाँ में हाँ मिलाते हैं और बोलते हैं, यह तो बहुत स्वादिष्ट है। पकोड़ वाला मुस्कुराता है और कहता है, आज तो समोसे छा गए। हाँ।